किसी ने बड़े कमाल की लाइन लिखी है कि जो सुबह नहीं पढ़ पाते वो शाम को भी नहीं पढ़ते हैं, और जो शाम को नहीं पढ़ पाते उनकी पढ़ाई सुबह भी नहीं होती है। ये बस कहने की बातें हैं और सिर्फ काम को कल पे टालने वाले बहाने हैं। जिनको पढ़ना होता है वो किसी भी वक्त पढ़ने बैठते हैं, क्योंकि उन्हें सीखना होता है। मैं कल पढ़ूंगा या सुबह पढ़ूंगा या शाम को पढ़ूंगा, ये सिर्फ बहाने बनाने के लिए अच्छा है। लेकिन अगर ज़िंदगी में सच में कामयाब होना हो, लेकिन ये आदत तुम्हें छोड़नी ही पड़ेगी। इस बात को तुम जितना जल्दी समझ जाओ उतना ही तुम्हारे लिए बेहतर होगा।